गुड इवनिंग एवरीवन, वेलकम टू जेके एग्ज़ाम क्रैकर। स्टूडेंट्स, जेके एसएसबी की तरफ से एक और इम्पॉर्टेंट अपडेट आया है जो इस नोटिफिकेशन में मैं आपको शेयर करूंगी आपके साथ। बिफोर स्टार्टिंग मैं आपसे इतना ही कहना चाहूँगी कि जितने भी अपडेट्स रिलेटेड टू ऑल एग्जाम्स ऑफ JNK स्टेट आपको चाहिए तो आप लोग हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए सो दैट जो भी यूट्यूब लेक्चर्स हैं या जो भी अपडेट्स हैं वो आपको टाइम टू टाइम मिलते रहें। तो नोटिफिकेशन आज ही जेके एसएसबी का आया है। जो भी टाइपिंग टेस्ट यहाँ की जो हम कह सकते हैं स्किल टेस्ट था, फाइनल फेज दैट इज़ फेज़ 4, जो वेरियस नोटिफिकेशंस थी, वेरियस पोस्ट थी 2020 एंड 2021 में काफ़ी पोस्ट आई थी, उनका फाइनल फेज जो है उसकी डेट आउट हो चुकी है स्पेसिफिकली फॉर कश्मीर कैंडिडेट्स। ठीक है, जो भी कैंडिडेट्स कश्मीर कैंडिडेट्स हैं फॉर द पोस्ट ऑफ जूनियर असिस्टेंट, कैटरिक्स क्लर्क, कैशियर जूनियर असिस्टेंट, कंप्यूटर कम जूनियर असिस्टेंट क्लर्क, स्टोर अटेंडेंट, वेलफेयर ऑर्गेनाइजर, इन सब की फाइनल फेज की डेट आउट हो चुकी है, प्लस सेंटर भी आउट हो चुका है। ये जो फाइनल एग्ज़ाम है, फाइनल स्किल टेस्ट है, दिस शैल बी कंडक्टेड ऑन 1 दिसंबर और इसका सेंटर भी यहाँ पर गिवन है NIELIT ओल्ड एयरपोर्ट रोड, रंगरेथ, बुधगम। तो दिस इज़ द लोकेशन जहाँ पे ये टेस्ट होने वाला है और जितने भी कैंडिडेट्स इनेक्सिर ए में एलिजिबल हैं उनका यहाँ पर जो है ये स्किल टेस्ट होने वाला है। डिटेल के लिए आपको सारी डिटेल्स यहाँ पे इसमें मिल जाएंगी, नोटिफिकेशन में आपको ये नोटिफिकेशन लिंक में मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन लिंक बॉक्स में इसका लिंक मिलेगा, वहाँ पे जाके ये नोटिफिकेशन क्लियरली रीड कर सकते हैं। प्लस इसके साथ इन्होंने कुछ नोट भी दिए हैं, जो भी आपके डूज़ एंड डोंट्स हैं, जो भी आपके टेस्ट के लिए आपको चाहिए वो सारी चीज़ें गिवन है। प्लस देयर इज़ अ नोट जहाँ पे बहुत क्लियरली ये बोला हुआ है कि 2 रिसेंट फोटोग्राफ्स लेके आनी है, फोटोकॉपी ऑफ ईच सर्टिफिकेट सेल्फ अटेस्टेड बाय द कैंडिडेट फॉर डिपॉजिटिंग विद द बोर्ड ऑन द स्केड्यूल डेट एंड टाइम इन एडिशन टू ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स। ठीक है, इफ़ अगर कैंडिडेट ये सब चीज़ों में फेल होता है तो ऑब्वियसली वो अपीयर नहीं होगा एग्ज़ाम में। देन कोविड को ध्यान में रखते हुए जो भी सिचुएशंस हैं उन चीज़ का टेक केयर करना, तो ये आप लोग ध्यान से पढ़ लीजिएगा ईच एंड एवरी पॉइंट सो दैट एग्ज़ाम देते वक्त आपको कोई प्रॉब्लम ना आए। एक और इन्फॉर्मेशन यहाँ पर दी है, 25 नवंबर ऑनवर्ड्स आप लोग अपने एडमिट कार्ड JKSSB की ऑफिशियल वेबसाइट से ही डाउनलोड कर सकते हैं, राइट। सो देयर इज़ अ लिस्ट ऑल्सो गिवन, यहाँ पर नेक्स्ट ए में जो भी कैंडिडेट्स लाई करते हैं उनकी लिस्ट गिवन है। उनका टेस्ट जो है इस डेट को होने वाला है, दैट इज़ 1 दिसंबर। यहाँ तक सबको क्लियर हुआ। तो एक और इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन जो मैं आप लोगों को देना चाहती हूँ, JKSSB का बैच, ऑनलाइन बैच विद लाइव प्लस रिकॉर्डेड क्लासेस इज़ ऑन अवर ऐप। आप लोग इस ऐप पे जाके इस कोर्स के लिए रजिस्टर कर सकते हो। अगर आप लोग हमारे ऑफलाइन सेंटर में, हमारे इंस्टीट्यूट में विजिट नहीं कर सकते हैं, आप लोग कहीं दूर रहते हैं, तो आप लोग यहाँ पर ऑनलाइन क्लासेस ज्वाइन कर सकते हो। ऑनलाइन में सिर्फ और सिर्फ आपको रिकॉर्डेड क्लासेस ही नहीं मिलती, यहाँ पर लाइव क्लासेस भी होती हैं। तो यहाँ पर आपके लाइव ग्रुप्स होते हैं जहाँ पर आप लोग अपने टीचर से इंटरेक्ट कर सकते हो और अपने डाउट्स पूछ सकते हो। तो आप इस फ्रेश बैच में ज्वाइनिंग करना चाहते हैं तो डेफिनेटली यू कैन ज्वाइन, लिंक हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। अगर आप लोग ऑफलाइन सेंटर पढ़ना चाहते हो, इफ़ यू फील कि आप लोग ऑनलाइन क्लासेस आपके लिए सूटेबल नहीं है, तो आप हमारी ऑफलाइन क्लासेस स्टार्ट कर सकते हो जो कि हमारे इंस्टीट्यूट में होते हैं, जिसके लिए आप लोग इस गिवन नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हो। हियर इज़ द मोबाइल नंबर गिवन, आप लोग यहाँ पे कांटेक्ट कर सकते हो फॉर द डिटेल्स ऑफ द ऑफलाइन क्लास। प्लस आप लोगों को ये इन्फॉर्मेशन कल ही सर ने दिया है, JKSSB फाइनेंस सब इंस्पेक्टर की स्ट्रैटेजी जो है वो स्टार्ट हो जाएगी जल्दी ही। ठीक है, हमारे चैनल पर जहाँ पे आप लोगों को PDFs मिलेंगे, फ्री मॉक टेस्ट हम कह सकते हैं, प्रैक्टिस सेट्स आपको मिलेंगे। और अगर आप लोग और क्वेश्चन चाहते हैं तो यू कैन विजिट आवर ऐप जहाँ पर आप फाइनेंस सब इंस्पेक्टर के मॉक टेस्ट ज्वाइन कर सकते हैं। प्लस JKPSC ARCS के जो कैंडिडेट्स हैं, जो एस्पायरेंट्स हैं, उनके लिए भी हमने यूट्यूब पर सीरीज़ आज ही स्टार्ट की हैं। सुबह दोपहर 1 बजे और 3 बजे क्लास आती है यूट्यूब पे। आप लोग को स्केड्यूल मिला है, आप लोगों को मॉक टेस्ट के स्केड्यूल्स मिले हैं, आप लोग मॉक टेस्ट पे भी रजिस्टर कर सकते हो। ठीक है, सो ये तो थी इन्फॉर्मेशन कोर्सेज के लिए, बिकॉज कई बार ऐसा होता है स्टूडेंट्स फुल डे कॉल्स करते हैं, कोर्सेज की इन्फॉर्मेशन मांगते हैं, तो बेटर इसकी मैं आपको यहाँ पर समझा दूँ सो दैट कोई डाउट ना रहे। सो दिस इज़ द नोटिफिकेशन, आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, आप लोग लिंक पे जाके क्लिक कीजिए। ऑल राइट, तो टेक केयर, गुड बाय। कोई भी डाउट होगा यू कैन आस्क अस in the comment section, and yes, don't forget to like this video and subscribe to our channel. Take care, bye bye.